अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ जो जानवरों में खांसी, नज़ला, ज़ुकाम सर्दियों में आम हो जाता है, उसके लिए एक बहुत ही आजमूदा नुस्खा। तो नुस्खा ये है कि आप गुड़ ले लें। ये चाहे तो स्टोर से ले लें, बनी बनाई मिलती है, सेलाइन इलेक्ट्रिक। अगर आप खुद बनाना चाहें तो इसमें 3 चीज़ें ले लें: देसी अजवाइन, हारू और उसके साथ अलसी। तीनों चीज़ों को बराबर वज़न में लेके इसको सूप बना लें। गुड़ में मिक्स करके अपने जानवर को दिन में 2 से 3 बार खिलाएं। इंशाल्लाह आपका जानवर तंदुरुस्त हो जाएगा। आइए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं और कैसे जानवर को खिलाया जाता है। ये हमने गुड़ ले लिया। अब जितनी बकरियां आपकी होंगी, हर बकरी के लिए तकरीबन ये 1 चमचा होता है। ये बड़ा है तो मैं आधा ले रहा हूँ। 3 4। तो मैंने 4 बकरियों के लिए बनाया है। गुड़ आप जितना भी शामिल कर रहे हैं वो सर्दी में अच्छा होता है, उसका कोई मसला नहीं। ऐसे इसको मिक्स करें। इसमें गुड़ मिलाने का ये मकसद है कि जानवर इसे शौक से खाता है, ऐसे ऐसे जानवर नहीं खाते, उसको खिलाना पड़ता है ज़बरदस्ती। तो गुड़ मिलाने से वो शौक से खा जाएंगे। अभी मैं आपको दिखाता हूँ उसको कैसे खिलाता हूँ। ये देखिए, ये गुड़ की वजह से खा रहे हैं। और हम बाकी खिलाएंगे। ये देखिए, लड़ रहे हैं, इतने शौक से खाते हैं। हो गया। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक कर दें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपके साथ ऐसे ही देसी नुस्खे जानवरों के मुताबिक मालूमात फराहम करते रहें।